गौरैया ने अमरूद के पेड़ पर एक घोंसला बनाया था। फिर कुछ दिनों बाद उसमें अंडे दिए। अंडों से प्यारे प्यारे बच्चे निकले। अब गौरैया रोज उन्हें दाना खिलाती थी और पत्तों का रस पिलाती थी। वह अपने बच्चों के साथ बहुत खुश थी। लेकिन एक दिन एक बिल्ली पेड़ पर चढ़ने लगी। गौरैया डर गई और चिल्लाने लगी। दूसरे पक्षी उसकी मदद को आए। उन्होंने मिलकर बिल्ली को भगाया। फिर एक चील भी आ गई और जोर से चिल्लाई। बिल्ली डर कर नीचे कूद गई और भाग गई। गौरैया फिर से मुस्कुराई, लेकिन तुमने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।